यानी बुरी बात है। हटो, बुरी बात होती है, ये नहीं करते। आ करो, जुबान निकालो। अच्छा, आ करो। एक्सक्यूज मी। नहीं, यानी बुरी बात होती है, तंग नहीं करते। रोटी खा ली, रोटी खा ले, खाओगी अंडा गर्म हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। और माशाल्लाह, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। किसका मैसेज आया? चीकू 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 चीकू। चील नहीं, बुरी बात है। कोयल ने बोल। हाँ, कोयल कैसे बोलती? माशाल्लाह, कोयल ने बोल। हाँ हाँ। और चिड़िया कैसे बोलती है? चिड़िया नहीं, ये चील है। ये तो चिड़िया कैसे बोलती है? कौन शोर मचा रहा है यार? ये नहीं, पप्पू नहीं शोर मचा रहा। तेरी कलमा सुनाया आपने? नहीं, कलमा सुनाओ, कलमा। आपका नाम क्या है? बदतमीजी कर रही हो तुम। आपका नाम क्या है? मेरा नाम अशरफ है। आपका नाम? और आपका नाम क्या है? आपका नाम क्या है? बुरी बात होती। काम कर रहे हैं? काम? हाँ, काम कर रहा हूँ। पूरी सब कुछ है। अच्छा चलो, फोन से बताओ। एक्सक्यूज मी। आई लव यू। पढ़ो। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद। पढ़ो। अच्छा, कलमा सुनाओ। नहीं तेरी, जल्दी से कलमा सुना दो। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वो तो बाद में पढ़ रहे हैं ना। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और सुनो। कोयल का बोलो। अरे कोयल छोड़ो यार। कोयल का बोल। और कोयल नमाज पढ़ी थी आपने? ये कलमा नहीं है, कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और अच्छा, चेरी गुड़िया है। हाँ। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद